अगर कभी पॉइजनस गैस से हिट हो जाए तो तुम क्या करोगे, मैं बताऊंगा। स्वागत है एक बार फिर से 30 डेज लाइफ सेविंग फैक्ट्स के पार्ट 24 में। कार्बन मोनोऑक्साइड एक साइलेंट किलर गैस होती है क्योंकि इसका कोई स्मेल, कलर या टेस्ट नहीं होती। गैस हीटर, जनरेटर और स्टोव में ये गैस पाया जाता है। आदमी को सिर्फ हेडेक, डिजीनेस और नौजिया लगता है और पता भी नहीं चलता कि डेंजर क्या है और बिना बाय बाय किए ऊपर चले जाओगे। इसलिए गैस अप्लायंसेस हमेशा वेंटिलेटेड एरिया में यूज करो। अगर एक साथ कई लोगों को हेडेक आए तो तुरंत बाहर निकल जाओ और फ्रेश एयर लो। डिले करना जान के लिए खतरनाक हो सकती है, इसलिए सब्सक्राइब कर लेना 50 के सब्सक्राइबर की टारगेट को पूरा करने के लिए।